साथियों, जिस प्रकार गर्मी के मौसम में कुछ लोगों को बहुत गर्मी लगती है और कुछ लोगों को बिल्कुल गर्मी नहीं लगती, उसी प्रकार ठंड के मौसम में कुछ लोगों को तो बहुत ज्यादा ठंड लगती है और कुछ लोगों को ठंड इतनी अच्छी लगती है कि वो सर्द सर्द हवाओं में घूमते रहते हैं और उन्हें अच्छा लगता है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सब कुछ पहन लेते हैं, मफलर, मोजा, दो स्वेटर्स ये भी पहन लेते हैं, उसके बाद भी उन्हें ठंड लग जाती है। तो ऐसे में अगर आप चाहते हैं कि आपको ठंड ही ना लगे तो एक्यूप्रेशर थेरेपी में ऐसे कौन से पॉइंट हैं, इन्हें स्टिमुलेट करके आप देखिएगा कि जो आपको ठंड लग रही थी वो ठंड लगना आपको बंद हो जाएगी। तो ये पॉइंट है हमारे UV GV14, ये हमारे थंब के बिल्कुल मिड में पड़ता है। ये UV14 और थोड़ा साइड में UV11 एंड 12 और एक पॉइंट पड़ता है हमारा ये हमारा जो गड्ढा है यहाँ पड़ता है ये ट्रिपल मार्बर 15। इन पर स्टिमुलेट करके आप देखिएगा कि किस तरह से जो हमें ठंड लग रही थी और इन पर मेथी दाने लगाकर आप देखिएगा कि किस तरह से जो हमें ठंड लग रही थी वो ठंड लगनी हमारी कम हो जाएगी। इस तरह से इन पर हमें मेथी दाना लगाना है और हमें इसे स्टिमुलेट करना है, हर पॉइंट को हमें स्टिमुलेट करना है।